Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हकीम ताहिर शमशाई हूँ। आज मैं आपको खुश्क खांसी और तर खांसी के बारे में बताऊंगा और इसका इलाज भी बताऊंगा। जिस वक्त फेफड़े किसी मूवी चीज़ को रफ़ा करने के लिए हरकत करते हैं तो इसको तिब में सवाल या खांसी कहते हैं। खांसी की ये किस्म दफ़ा हरकत का नाम है। जिस तरह फेफड़े आलात तनफ़ुज़ मूवी चीज़ को रफ़ा करने के लिए हरकत करते हैं, जिस तरह दिमाग छींक से अपनी तकलीफ़ को दूर करता है छींक के ज़रिए, इसी तरह फेफड़े भी अपनी किसी तकलीफ़ की वजह से ज़ोर से हरकत करते हैं। इसको हम खांसी का नाम देते हैं। खांसी दो किस्म की होती है, तर खांसी और खुश्क खांसी। और खांसी की और भी अक़साम हैं। नंबर एक, सर्दी की खांसी। यह खांसी ज़्यादा उम्र के लोगों को होती है, सर्दी में ये ज़्यादातर होती है। और नंबर दो, बलगमी खांसी। इस खांसी में बलगम कसरत निकलती है और खांसी बार बार आती है और सांस लेने में तंगी होती है। नंबर तीन, खुश्क खांसी। इस खांसी में बलगम बहुत कम मिकदार में निकलती है और ये अमराज गुर्दा, जिगर, कलब और नुक्रस के मरीज़ों को ज़्यादा होती है। नंबर चार, शदीद खांसी। इसमें हवा की नालियों में वर्म पैदा हो जाता है और ये बच्चों, बूढ़ों और कमज़ोर लोगों को ज़्यादातर होती है। नंबर पाँच, पुरानी खांसी। इस खांसी में भी नाली में वर्म पैदा हो जाता है, हवा वाली नालियों में, और इसमें झिल्ली जो होती है वो मोटी और दानेदार और ज़ख्मी हो जाती है। ये ज़्यादातर सर्दी में बूढ़े लोगों को होती है। नंबर छः, काली खांसी। यह खांसी ज़्यादातर बच्चों को होती है और दौरे से होती है और इस खांसी में बच्चों को अक्सर कै आ जाती है और चेहरे पर वर्म और चेहरे पर नीलाहट आ जाती है और सीटी की तरह आवाज़ निकलती है। नंबर सात, बुखार की खांसी। ये अक्सर बुखार में हुआ करती है। और नंबर आठ, नज़ला की खांसी। ये खांसी नज़ला ज़ुकाम की वजह से हुआ करती है। आज के तौर पर खांसी एक आम बीमारी है। खांसी में इसके असल सबब को मालूम करके इसको रफ़ा करने की कोशिश करनी चाहिए और अगर खांसी में मादा रकीक है तो इसको गलीज़ करके इसको रफ़ा करने की कोशिश करनी चाहिए ताकि मादा आसानी से निकल जाए। अगर मादा गलीज़ है तो इसको रकीक करके निकालना चाहिए। खांसी का असल सबब अक्सर बलगमी रतूबतें होती हैं जो कि फेफड़ों में जमा होती हैं और फेफड़ों को इनको दफ़ा करने की ज़रूरत होती है और बाज़ दफ़ा गर्मी और खुश्की की वजह से भी खांसी शुरू हो जाती है। नज़ला ज़ुकाम की वजह से अगर खांसी हो तो ये बच्चों को और बूढ़ों को और बलगमी मिजाज वालों को लोगों को सर्दी के मौसम में ज़्यादा होती है और ये सुबह को और रात को ज़्यादा होती है। इसमें कभी कभी सफ़ेदी जर्दी मैल बलगम दुश्वारी से निकलती है और बाज़ दफ़ा पतला लेसदार मैल रंग का बलगम भी निकलता है। खांसी सर्दी के मौसम में होती है और अगर गर्मी और खुश्की की वजह से खांसी हो तो इस खांसी में बलम खारिज नहीं होती, खुश्क होगी और सीना में खराश पैदा होगी। ये अक्सर गर्म मिजाज वाले लोगों को मौसम गर्मा में होती है और अगर इस खांसी की तरफ ध्यान ना दिया जाए तो फेफड़ों में जख्म होकर सिर की बीमारी पैदा हो जाती है। इलाज के तौर पर आप फटकड़ी बरियां 1 तोला ले लें और सफ़ेद चीनी ये भी 1 तोला ले लें। इन दोनों को कूट कर अलग-अलग इसका सफ़ू बना लें और संभाल कर बोतल में रख लें। अल्लाह न करे अगर आपको खांसी हो जाती है तो एक माशा खुश्क खांसी के लिए आपने दूध के साथ सुबह, दोपहर और रात को लेना है, 3 खुराकें। और अगर आपको तर खांसी है तो जिसमें बलगम आती है तो आपने एक माशा ये सफूफ सुबह, दोपहर और शाम ताज़ा पानी से लेना है। इससे पुरानी खांसी को भी आराम आ जाता है। और इसके अलावा काकड़ा संगी 1 तोला ले लें और शहद 1 तोला। काकड़ा संगी कूट कर सफूफ बनाकर शहद में मिला लें और इसको रोज़ाना वक्फे से चाटें। इससे भी खांसी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। खुश्क खांसी के लिए आप बादाम मुकशर 7 दाना ले लें और मिश्री 2 तोला और मक्खन 2 तोला। इनको कूट कर एक चटनी की शक्ल बना लें और इसको संभाल कर रख लें। मरीज को सुबह चटाएं और रात को मक्खन मिलाई खिलाएं
اس سے جو مریض بار بار کھانستا ہو اور اندر سے کچھ نہ نکلتا ہو تو اس مرض کے لیے بہت ہی زبردست یہ نسخہ ہے۔ ہلدی گرا دار 3 تولہ لے لیں، پھٹکڑی بریان 3 تولہ لے لیں، اور لبان کوڑیا یہ بھی 3 تولہ لے لیں۔ ان تمام کو علیحدہ علیحدہ کوٹ پیس کر اس کا صابو بنا لیں۔ 3 سے 4 رتی مناسب بدرکہ سے استعمال کریں، اور اس سے امراض باردہ، نمونیا اور مرض سوزاک اور بلغمی کھانسی کے لیے یہ بہت زبردست ہے۔ اور خوراک کے طور پر آپ دمبا کا گوشت یا بھیڑ کا گوشت کھانے سے بھی کھانسی کو بہت فائدہ ہوتا ہے، اور بطخ کا گوشت کھانے سے بلغمی کھانسی کو بہت فائدہ پہنچتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ روغن بنفشہ اور موم سفید لے کر ان کو ملا لیں۔ بچوں کو سردیوں میں کھانسی کے طور پر سینے پر مالش کرنے سے بچوں کو سینے کی کھانسی کا بہت فائدہ ہوتا ہے۔ گول پستہ اور حلیلہ ان دونوں کو برابر وزن لے کر کوٹ کر اس کا صفو بنا لیں، اور ادرک کے پانی کے ساتھ اس کی دال منہ کے برابر آپ گولیاں بنا لیں۔ ایک گولی منہ میں رکھ کے اس کا لعاب چوسنے سے کھانسی کو آرام آ جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بلغمی کھانسی کے لیے آپ ایسا کریں کہ مدار کے ناشکتا پھول 2 تولہ، فلفل سیاہ 2 تولہ، نمک سیاہ 2 تولہ، ان تمام دعاؤں کو علیحدہ علیحدہ کوٹ کا صفو بنا کر اچھی طرح اس کو کھرل کر لیں۔ اس کے بعد آپ نے عرق ادرک جو معروق کیا ہوا ہو 5 تولہ لے کر اس میں مزید کھرل کریں۔ پھر آپ نے فلفل سیاہ کے برابر اس کی گولیاں بنا لینی ہیں۔ ایک گولی آپ نے صبح استعمال کرنی ہے اور ایک گولی شام کو۔ کھانسی کے مریض کے لیے بہت زبردست ہے، 8-10 دن میں پوری صحت ہو جاتی ہے۔ سرخ گول مرچ اس کے تخم 1 ماشا لے کر اس کو کوٹ کر صفو بنا کر آپ نے 1 تولہ گڑ میں ملا کر رکھ لیں، اور اس کی 15 گولیاں بنا لیں۔ ایک گولی ہر صبح کو استعمال کرنے سے بلغمی کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ اور بلغمی کھانسی اور پرانی کھانسی کے لیے آپ نے 3 ماشا ہلدی کا صفو دن میں 2 دفعہ استعمال کرنا ہے۔ اس سے کھانسی پرانی اور بلغمی کھانسی بھی دور ہو جاتی ہے۔ غذا کے طور پر آپ بکری کا شوربہ، چپاتی اور ہر کی دال، مونگ کی دال اور مرغی کے چوزے کا شوربہ، اور اگر بلغمی کھانسی ہو تو اس میں لونگ اور دار چینی شامل کر لیں۔ اور پرہیز کے طور پر اگر سردی کی وجہ سے ہو تو اپنے سر اور سینہ کو سردی سے بچائیں اور ٹھنڈے پانی سے پرہیز کریں، اور بادی سکیر اور بلغم پیدا کرنے والی چیزوں سے بھی پرہیز کریں۔ اور اگر خشکی کی وجہ سے ہو تو آپ گرم مسالہ، آلو، عربی، مچھلی، لہسن اور پیاز، تیل اور گڑ اور میٹھی چیزوں سے، تیار کی ہوئی چیزوں سے بھی پرہیز کریں، اور ترش چیزوں سے بھی پرہیز کریں۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آئندہ میری نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ میرے اس چینل نشائی دواخانہ کو لائک بھی کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو بھی آپ دیکھ سکیں۔ اللہ حافظ۔